एवरीबॉडी, मेरा नाम डॉक्टर विनय कृष्णा है। मैं फोर्ड हॉस्पिटल में कंसल्टेंट चेस्ट फिजिशियन एंड स्लीप मेडिसिन में हूँ और आज हम लोग बात करेंगे स्लीप एपनिया के बारे में। स्लीप एपनिया आज के डेट में बहुत ही इजीली डायग्नोसेबल डिजीज़ है। स्लीप एपनिया ख़तरनाक भी है, जानलेवा भी है और लोगों को इसके बारे में खुद पता नहीं होता है। पेशेंट्स जो होते हैं हमारे समहाउ रात में खर्राटा लेते हैं, दिन में उनको थकान आती है, कभी कभी इवन ड्राइविंग करने के टाइम बैठे हैं इजीली सो जाते हैं, हमेशा झपकी लेते हैं दिन में भी। बीपी किन्हीं का बढ़ जाता है, किन्हीं को सर में दर्द होता है। यानी कि स्लीप एपनिया का सिम्टम बहुत ही कॉमन होता है जो जनरली लोग नज़रअंदाज कर देते हैं और नतीजा ये होता है कि उसके कारण उनको बहुत सारी परेशानियों से, कठिनाइयों से सामना करना पड़ता है। स्लीप एपनिया जब भी हम लोग डायग्नोस करते हैं तो उसका टेस्ट होता है। टेस्ट के में बहुत ही सिंपल सा एक टेस्ट है। रात में हम लोग एक मशीन के थ्रू पॉलीसोनोग्राफी करते हैं और उससे हम लोग को ये पता चलता है कि पेशेंट की सेवेरिटी क्या है स्लीप एपनिया की, उसका AHI क्या है। उसके हिसाब से उसके ट्रीटमेंट का प्लान किया जाता है और ज़रूरत पड़ने पे उसका टाइट्रेशन करने के बाद हम लोग उस पेशेंट को मशीन पे रात में सोने के लिए कुछ सिस्टम्स आते हैं जिसको बाईपैप या CPAP कहते हैं, उस पे देते हैं। ट्रीटमेंट बहुत ईजी है, डायग्नोसिस भी बहुत ईजी है। ज़रूरत है अवेयरनेस की। पेशेंट्स जो भी हमारे जनरल लोग हैं जिनको खर्राटे की बीमारी है, खर्राटे तो अमूमन बहुत लोग लेते हैं, बट खर्राटे लेने से सारे लोगों को परेशानी नहीं है। खर्राटे लेने के कारण जिनको रात में सांस रुकती है, दैट इज़ कॉल्ड स्लीप एपनिया, उससे परेशानी होती है जो कि शरीर के सिस्टम को इफ़ेक्ट करता है, हार्ट को भी डैमेज करता है, एरिथमिया हो सकता है यानी कि हार्ट की धड़कन गड़बड़ हो सकती है, BP बढ़ सकता है और कभी कभी ब्रेन को भी डैमेज कर सकता है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि पेशेंट स्लीप एपनिया वाले रात में सोए, खर्राटा लेते लेते उनकी सांस रुकी और वो फिर से सांस उनकी रीस्टार्ट नहीं हो पाई और सोए सोए ही मौत हो जाती है। तो अगर देखा जाए तो बहुत ही सिंपल है और देखा जाए तो बहुत ही खतरनाक है। स्लीप एपनिया में ट्रीटमेंट बहुत ईजी है। ट्रीटमेंट जो ले रहे हैं वो पेशेंट बहुत ही अच्छे से अपने लाइफ को जी रहे हैं। बहुत फ्रेशनेस आ जाती है जब रेगुलर वो लोग बाईपैप या CPAP जो भी हम लोग रिकमेंड करते हैं लगाते हैं। डे टाइम की उनकी जो नींद की इच्छा होती है वो कम हो जाती है, इनफैक्ट कम क्या वो बंद ही हो जाती है। फ्रेश होते हैं, एक्टिविटी बढ़ जाती है, काम करने की क्षमता दैट इज़ क्वालिटी ऑफ लाइफ भी बढ़ जाती है। तो स्लीप एपनिया या फिर आप कह सकते हैं आमतौर की भाषा पे कि खर्राटा, अगर आपके आसपास के कोई भी लोग खर्राटे लेते हैं तो उनको नज़रअंदाज ना करें, अपने डॉक्टर से ज़रूर मिले कि कहीं मुझे भी तो स्लीप एपनिया नहीं या फिर सिंपल खर्राटा है। अगर सिंपल खर्राटा है तो मशीन सारा बताएगा कि ये सिंपल खर्राटा है और कुछ नहीं करना, बट अगर दैट इज़ स्लीप एपनिया तो बी केयरफुल।